नमस्कार, गुरुशाला में आपका स्वागत है। मैं विवेक व्यास, रीजनल मेंटर मध्य प्रदेश से। तो बच्चों, आज हम जानेंगे जानवरों के शरीर में गति कैसे होती है, जिसके उदाहरण के लिए हमने मछली और सर्प यानी कि सांप को लिया है। आइए जानते हैं मछली किस तरह पानी में तैर पाती है। इसको जानने के लिए कागज की एक नाव बनाकर उसे पानी पर इस प्रकार रखिए कि उसका नुकीला भाग आगे की ओर रहे। इसे धीरे से धक्का दीजिए। आप देख पा रहे होंगे कि कागज की नाव जल पर आगे की ओर तेजी से जाती है। क्या आपने ध्यान दिया कि नाव की आकृति काफ़ी सीमा तक मछली जैसी होती है। मछली का सिर एवं पूंछ उसके मध्य भाग की अपेक्षा पतला एवं नुकीला होता है। शरीर की ऐसी आकृति धारा रेखी कहलाती है। इसकी विशेष आकृति के कारण जल इधर उधर बहकर निकल जाता है और मछली जल में सरलता से तैर सकती है। मछली का कंकाल दृढ़ पेशियों से ढका रहता है। तैरने की प्रक्रिया में शरीर का अग्रभाग एक ओर मुड़ जाता है तथा पूंछ विपरीत दिशा में जाती है और यही प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है, जिससे मछली तीव्रता से आगे की ओर गति करती है। इससे एक झटका सा लगता है और मछली आगे की ओर चली जाती है। पूंछ के पंख इस कार्य में उसकी सहायता करते हैं। मछली के शरीर पर और भी पंख होते हैं जो तैरते समय जल में संतुलन बनाए रखने एवं दिशा निर्धारण में सहायता करते हैं। तो बच्चों, अब हम जानेंगे सर्प कैसे चलता है। क्या आपने सांप को फिसलते हुए आगे बढ़ते हुए देखा है? क्या सांप सीधा चलता है? आइए जानते हैं। सर्प का मेरुदंड लंबा होता है। शरीर की पेशियां क्षीण एवं असंख्य होती हैं। वे परस्पर जुड़ी होती हैं, चाहे वे दूर हों या क्यों ना हों। पेशियां मेरुदंड, पसलियां एवं त्वचा को भी एक दूसरे से जोड़ती हैं। सर्प का शरीर अनेक वलय में मुड़ा होता है। इसका शरीर अनेक वलय बनाता है और प्रत्येक वलय आगे की ओर धकेलता है। इसी कारण सर्प बहुत तेज गति से आगे की ओर चलता है, परंतु सरल रेखा में नहीं चलता है। तो बच्चों, आज आपने मछली और सर्प कैसे गति करते हैं यह जाना। अब आप मेरे कुछ प्रश्नों का उत्तर दें। नाव की आकृति किसके भांति दिखाई देती है? अगला प्रश्न है, मछली के पूंछ के पंख किस प्रकार सहायक हैं? अगला प्रश्न, क्या सांप सीधा चलता है? धन्यवाद।